And his name is John C. अबे इसको मारना है। तो गाइस पागलों की तरह लगे हुए हैं। हो देखो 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 देखो। तेरे से नहीं टूटेगी, रुक जा। Oh no! क्या कर रहा है राहुल? ये क्या है? रुक जा। मेरे मत मार देना। हथौड़ा टूट गया। कैसा फील हो रहा है? मस्त। अभी रुक जा। बताओ क्या तोड़ना है? बैकलाइट। जोर से मछली है या मेरे लिए? के ऐसे नहीं आएगा। 1 2 Oh no! मेरी शक्तियों का गलत इस्तेमाल किया गया होगा। Oh no! इससे दूंगा। Oh no! तो गाइस अब हम जा रहे हैं और अमित भाई कभी भी आ सकते हैं, ठीक है? देखते हैं हमारा काम पूरा। हमारे